ये दिखता है सिर्फ सफेद हंस नूर, लेकिन असल में है ये बकासुर। कैसे जानते हैं इस वीडियो में। तब तक आप इस छोटे से चैनल को सब्सक्राइब कर हमें भी एक चांस दे, ताकि हम भी आपके लिए इंटरेस्टिंग वीडियोस ला सकें। तो इस बर्ड का नाम ग्रेट व्हाइट पेलिकन है, जो दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा पंछी। ये 4 फीट लंबा तो सिर्फ अपने बॉडी से है। इतना लंबा तो बर्ड्स अपने पंखों से मिलकर भी नहीं होते, और अगर इसकी लंबाई पंखों से मिला दी जाए तो ये 9 फीट का हो जाता है। ये 3 बुर्ज खलीफा से भी ऊंचा उड़ सकता है। अब चलते हैं डेंजर जोन। इसकी चोंच 1.5 फीट के साथ इसकी एक चोंच में एक सुपर पॉच होती है, जिसमें ये बत्तख जैसों को मुंह के पॉच में सलाद की तरह दबाकर ना तो उसे जल्दी से निगलता है और ना ही जल्दी छोड़ता है। और मछलियों को तो ये अपने पॉच में रखकर स्टाइल से खाते हैं, और कई बार अपने से काफ़ी बड़े एनिमल्स को निगलने के लिए ये 1.5 फीट की चोंच खोल देते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें।